Sum number 3 is x square minus 6x, the whole bracket square, minus 8, x square minus 6x plus 8, minus 64. क्या है देखो, x square minus 6x, the whole bracket square, minus 8 into x square minus 6x plus 8, minus 64, right? Let x square minus 6 is equal to 8, x square minus 6x, x square minus 6x. सेम है तो हम लोग ये a, तो अभी नया पॉलीनोमियल क्या आएगा, a square minus 8, a plus 8 minus 64, 8 into a, 8a, minus 8 plus 8 minus 64, minus 64 already दिया हुआ है, so a square minus 8a minus 128, minus 64 minus 64 क्या आया, minus 128, right? So, अब 128 को कैसे एक्सपांड किया, 16 8 जा 128, minus 16 plus 8 minus 8a, right? Minus 16 plus 8 minus 8a. So, a square minus 16a plus 8a minus 128. कैसे एक्सपांड किया, x square minus 16a plus 8a minus 128. A common दिया, तो bracket में a minus 16. यहाँ पे 8 common दिया, a minus 16. क्योंकि 16 8 जा 128. So, a minus 16 and a plus 8. क्या factors है? A minus 16, A plus 8. Resubstitute A is equal to x square minus 6x. अभी क्या करना है? Factors में लेगा A की original value उन्होंने plot की. तो क्या आया? X square minus 6x minus 16, x square minus 6x plus 8. अब 6 को ऐसे expand करो कि multiply करने पर minus 16 और add करने पर 6 आने चाहिए. So x square minus 8x plus 2x minus 16. X square minus 8x plus 2x minus 16. यहाँ पर x common x minus 8. यहाँ पे 2 common x minus 8. Okay? So x minus 8, x plus 2. So factor. यहाँ पे x square minus 6x plus 8. Minus 4 minus 2 minus 6. Minus into minus plus 4 to the 8. I answer. So x square minus 4x minus 2x plus 8. X common तो bracket में क्या बचेगा? X minus 4. Minus 2 common x minus 4. So x minus 4, x minus 2 are factors. Okay? अब क्या करो? सारे bracket जो big brackets हैं brackets निकालो. Square bracket निकाला तो बचा क्या? X minus 8, x plus 2, x minus 4, x minus 2 are factors. समझ में आया? Okay? Now, x square minus 2x plus 3 and x square minus 2x plus 5 minus 35. अब इसमें देखो x square minus 2x, x square minus 2x दोनों सेम हैं. So x square minus 2x equal to m लिया तो क्या आएगा? M plus 3 into m plus 5 minus 35. M plus 3, m plus 5 minus 35. M into M, M square. M into 5, 5M. 3 into M, 3M. 5M plus 3M, 8M. Okay? 3, 5 is 50. Minus 35. So, M square plus 8M minus 20. Plus 50 minus 35 minus 20. अब 8 को ऐसे expand करो कि multiply करने पर 20 आना चाहिए और add और subtract करने पर 8 आना चाहिए. So, M square plus 10M minus 2M. 10 minus 2, 8. 10 into minus 2, minus 20. So, m square plus 10m minus 2m minus 20. So, m common निकाल दो m plus 10, minus निकाल दो m plus 10. So, m plus 10, m minus 2. Right? So, resubstitute m is equal to x square minus 2x. ये factors है ना, m plus 10, m minus 2. तो उसके m की जो original value plot की, x square minus 2x plus 10, and x square root 2x minus 2. अब यहाँ पे देखो 2 को हम लोग एक्सपांड नहीं कर सकते, इसको मल्टीप्लाई करने पर 10 आना चाहिए. यहाँ पर भी नहीं कर सकते. ऐसे तो नंबर्स कि जिनको मल्टीप्लाई करने पर भी 2 आंसर आना चाहिए और ऐड करने पर भी 2 आंसर देने चाहिए, तो इट इज नॉट पॉसिबल. तो इसके फैक्टर्स इतने ही रहेंगे. समझ में दोनों सब के राइट डाउन. फिफ्थ सम देखो, y plus 2, y minus 3, y plus 8, y plus 3 plus 56. क्या है?
y प्लस टू y माइनस थ्री y प्लस एट y प्लस थ्री प्लस 56। इसको मैंने रीअरेंज किया है, कैसे अरेंज किया है, y प्लस टू y प्लस थ्री, y प्लस थ्री को मैंने यहाँ पे लिया और y प्लस थ्री को मैंने पीछे रखा है। क्यों किया है, क्योंकि अगर ऐसे हम लोग प्लेस करेंगे और सॉल्व करेंगे तो देखो दोनों ब्रैकेट यहाँ पे सेम है, y स्क्वायर प्लस 5y, y स्क्वायर प्लस 5y। ओके, अगर मैं यहाँ पे 3 रखता तो ये हम लोग को आंसर नहीं मिलेगा, राइट। तो इसे सॉल्व करने के लिए क्या करना है, थोड़ा रीअरेंज किया, y प्लस टू y प्लस थ्री y माइनस थ्री y प्लस एट प्लस 56। अब देखो y इंटू y, y स्क्वायर 2 प्लस 3, 5 इंटू y, 5y प्लस 2 थ्री 6। यहाँ पर देखो y इंटू y, y स्क्वायर माइनस 2y प्लस 8y प्लस 5y माइनस 3 इंटू 8 माइनस 24। ये समझ में कैसे आया, y इंटू y, y स्क्वायर माइनस 3 इंटू y क्या आएगा, माइनस 3y। ओके, उसके बाद 8 इंटू y क्या आएगा, प्लस 8y। तो माइनस 3y प्लस 8y प्लस 5y माइनस 8 थ्री 24 प्लस 56 मल्टीप्लाई किया है। नाउ y स्क्वायर प्लस 5y, y स्क्वायर प्लस 5y दोनों सेम मिला, सो लेट y स्क्वायर प्लस 5y इज इक्वल टू m। तो m प्लस 6, m माइनस 24 प्लस 56। अब यहां पे m इंटू m, m स्क्वायर, ओके, m इंटू माइनस 24, माइनस 24m प्लस 6m क्या आएगा, माइनस 18m। ओके, 24 6 144 प्लस 56, m स्क्वायर माइनस 18m माइनस 88, इन दोनों को 144 में अगर माइनस 144 में 56 ऐड करोगे आंसर विल बी माइनस 88। m से रख 18 को उन्होंने ऐसे एक्सपांड किया कि मल्टीप्लाई करने पर 18 होना चाहिए और ऐड करने पर माइनस 18, सो माइनस 22m प्लस 4m माइनस 88, माइनस 22 प्लस 4m माइनस 18, माइनस 22 इंटू 4 माइनस 88। देखो मल्टीप्लाई करके 88 आया और ऐड करके माइनस 18 मिला, राइट। सो m कॉमन m माइनस 22 प्लस 4 कॉमन m माइनस 22 आया, m माइनस 22 m माइनस 22 m प्लस 4। रीसब्स्टिट्यूट m इज इक्वल टू y स्क्वायर प्लस 5y। अब रीसब्स्टिट्यूट करने के बाद क्या मिला है, y स्क्वायर प्लस 5y माइनस 22। अब यहाँ पे 5 को हम लोग एक्सपेंड ऐसे नहीं कर सकते कि मल्टीप्लाई करके 22 और ऐड करने पर 5 आ जाए, तो इसको हम लोग फैक्टराइज नहीं कर रहे क्योंकि ये होगा ही नहीं, तो इसको ऐसे रखा, y स्क्वायर प्लस 5y प्लस 4, सो y स्क्वायर प्लस 4y प्लस y, 4 1 जा 4, 4 प्लस 1 5, 4y प्लस y प्लस 4, राइट। सो y कॉमन प्लस y प्लस 4, 1 कॉमन y प्लस 4, सो y प्लस 4 y प्लस 1, ये इसके फैक्टर्स है। तो फाइनली फैक्टर्स क्या आते हैं, y स्क्वायर प्लस 5y माइनस 22 दैट इज दिस वन, एंड y प्लस 4 y प्लस 1 जो यहां पे हमें मिले हैं, आया समझ में, राइट।